तो हेलो गाइस, अभी हम निकल चुके हैं घर से। अब हम ये मेन गेट बंद कर रहे हैं। ये देखिए बंद कर दिया। अब आ गए अपने ठेला के पास। अब ठेला चला रहे हैं। हेलो गाइस, ये है बाजार समिति का गेट। अब इसके अंदर एंट्री कर गए हैं बाजार समिति के अंदर में। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं मुजफ्फरपुर बाजार समिति में। चलिए कुछ आम का रेट इनसे हम पता करते हैं। भैया जी, लखना कैसे दे रहे हैं? 26 रुपये किलो लखना। और ये मालदह 4000। मालदह आपको 40 रुपये किलो पड़ेगा, जिसमें इस टाइप के सभी प्रकार का है। बढ़िया मालदह, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ और गद्दीदार लोगों से मिलाते हैं हम लोग। दोस्तों यहाँ बड़ा भीड़ भड़ाका है, लग रहा है यहाँ आम का बहुत तेजी है। चलिए मिलते हैं। अरे रोशन भैया कैसे दे रहे हैं? ये 25 रुपये लखना दे रहे हैं। बढ़िया आम है। 1225। चलिए धन्यवाद। गाइस देखिए जबरदस्त सेव कैसे किलो भैया? पेटी कितने का पड़ेगा? 4500 का। कई किलो होगा भैया? 21 किलो। अच्छा है। और ये डेली वाला सेव कैसे? डेली सेव ये वाला 140 140 किलो पड़ेगा ना। बड़ी ज़बरदस्त है दोस्त। 140 मंडी में है। और बेचने वाले भाई जैसे बेचे, खरीदने वाले बाहर जैसे खरीदे, सबको फोटो ना ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा है। और ये भैया जी हैं, ये बेच रहे हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो। आम लेने में हो रहा है काफ़ी भीड़, देख लीजिए। कोई कह रहा है मुझे दीजिए, कोई कह रहा है मुझे दीजिए। देखिए बहुत सारे लोग हैं। ये भाई कह रहा है हमर है, ये भाई कह रहा है हमर है। तोरो हो गाइज, आज आम का रेट इतना ज़्यादा चढ़ा हुआ है कि हम लोग का हिम्मत नहीं है। देखिए जैसे ये भाई भी बैठे हुए हैं, ये भाई भी बैठे हुए हैं, वो भाई ये भाई भी हैं। क्या भैया आज आम खरीदे कि नहीं आप लोग? नहीं खरीद। काहे नहीं खरीद पाए? महंगा हो, कितना महंगा है? बहुत महंगा हो गया। तो लग रहा है आज मुझे भी बैठना ही पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो दिखाते हैं आप लोग। ये गद्दीदार मालिक लोग इतना रेट बढ़ा दिए हुए हैं कि हम लोग का हिम्मत नहीं है इसको खरीदने का, है ना। इसलिए आज हम लोग तकरीबन 50 को ठेला वापस गया है। आज लग रहा है कि मेरा भी वापसी ही होगा। दोस्तों वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं क्योंकि तकरीबन 9 बज गया है। और देख लीजिए ठेला हमारा खाली खाली। रुक जाइए भैया जी, वीडियो को दबा के शेयर कीजिए। घर जा रहा हूँ, देखिए ठेला लेके आए। हाँ सब डल